तो फिर बहुत गलत बात है। हालांकि इसका जो निर्माण किया गया है वो तो सराहनीय कार्य है, क्योंकि जहाँ ये भीड़ भाड़ वाला इलाका है और यातायात भी बहुत ज़्यादा है, तो इसको बंद करना जो हम लोगों का और ख़ास करके पैदल चलने वालों के लिए दुर्भाग्य है। इसको सरकार ने जल्दी खोलना चाहिए। और बंद क्यों किया है इसके कारणों का हमें तो पता नहीं है, लेकिन ये जो भी है गलत हुआ है। अगर सब सरकार ने इतना पैसा खर्च किया है तो फिर बंद किस लिए किया है? वही 1.5 करोड़ रुपया इसके ऊपर खर्च किया। हाँ, तो एक तो हम बात करते हैं कि स्मार्ट सिटी बन रहा और एक तरफ से फिर लोगों को ऐसे ही पैदल सड़क पार करनी पड़ रही है और इससे दुर्घटनाओं के बढ़ने की आशंका रहती है। तो इस लिहाज से इसको जो भी सबवे ये अंडरग्राउंड बनाया गया है इसको खोलना चाहिए, ताकि पैदल चलने वाले मुसाफिर हैं इसका इस्तेमाल कर सकें। थैंक यू सर।